हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी। आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी और स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और भाई ये है एक नया साउंड बार अपने पास। ये है भाई बोट अवंती बार स्टार्क। ये मेरे फ्रेंड ने लिया है, मैं उसके घर से ले आया भाई साउंड टेस्ट करने के लिए। अनबॉक्सिंग की वीडियो भाई इसलिए नहीं है इस वाले की। और भाई ये देख लो, ये 8,500 रुपये का है। और भाई मैं तुम्हें साउंड टेस्ट करके बताऊंगा लेना चाहिए नहीं लेना। एक चीज़ नोटिस करी कि इसका 1550 का वूफर और इसका वूफर सेम दिखता है, और ये चीज़ ओरायन 160 वॉट जैसी है मतलब। लेकिन इसका वूफर वो है भाई, वायरलेस है। लेकिन मेरे को वायरलेस वूफर पसंद नहीं है। अपने 1000 रुपये बचा सकते हैं 1550 प्रो लेके। और भाई सच्ची बताऊँ यार, मेरे को ना ये साउंड बार देख के मज़ा नहीं आया, क्योंकि इसका साउंड बार का डिज़ाइन यार कितना देख लिया मैंने, वो बोर हो गया। ठीक है, गो वाला भी है मेरे पास पूरा। ठीक है, वो देखो ओरायन वाला बाहर पड़ा हुआ है, और अपना थंब भी बाहर रखा हुआ है, मीवी वाला भी बाहर रखा हुआ है। अब मेरे को और कुछ तो मिला नहीं भाई। तुम बोलते हिंदी चला लो, हिंदी से बढ़िया तो भाई पंजाबी सुन लिया करो तुम। तो फटाफट चालू करते भाई। पहले तो वॉल्यूम वगैरह देखते हैं इसकी कितनी पेस सेट है यार। मेरे को लग रहा है कम है इसकी ट्रेबल और पेस। अच्छा, दोनों फुल हैं। 17 पे है। और यार एक बात का ना ध्यान रखना, यूट्यूब का ना आउटपुट बहुत कम आता है भाई। तेज़ पे आवाज़ कर रखी है मैंने, ठीक है। तो ना मेरे को सही बताऊँ, लाउडनेस इतनी ज़्यादा लग नहीं रही। बड़ी मतलब अच्छी लाउडनेस नहीं है। सेम और आयन जैसा है, बस थोड़ा नीचे वूफर का डिज़ाइन चेंज करके पागल बना रहे हैं। तो इससे बढ़िया अपना 1550 लेना भाई। इतनी बढ़िया साउंड है 1550 में। मज़ा नहीं आया भाई, बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया इसके साउंड में। 23 पे आवाज़ कर रखी है भाई मैंने, वो देखो। अबे 23 पे, 29 पे भाई मैक्स वॉल्यूम है। मैक्स वॉल्यूम पे तुम सोच लो, मतलब मैं इम्प्रेस नहीं हुआ। तो बिल्कुल भी मज़ेदार नहीं है यार ये। मतलब फुल वॉल्यूम पे यार, मतलब समझ रहे हो कि एकदम धूमधाम नहीं हो रही, बूम बम, मतलब ऐसे बूम बम म्यूजिक नहीं हो रहा ना। तो भाई ये लास्ट गाना चला के देखा मैंने, और भाई मेरे को पता है क्या लगा कि इसका मतलब साउंड कहीं नहीं फट रही, क्वालिटी की साउंड है। लेकिन जब 30 पे वॉल्यूम मैक्स करके ना यार मज़ा नहीं आया। मतलब 8,500 रुपये खर्च करके और इतनी कम लाउडनेस। तो भाई मैं तो कहूँगा भाई, जिसको लेना है ले लो। जो भी सोच रहा है कि हाँ भाई वायरलेस सबवूफर के चक्कर में ले लेते हैं, तो वो ले सकता है। बाकी अब तो मेरी नई रिकमेंडेशन है 1550 प्रो। बहुत ही बढ़िया यार, 7,500 रुपये में सुपर 10/10। ऑडियो क्वालिटी में भी 10 में से 10, बेस क्वालिटी 10 में से 10, साउंड बार की क्लैरिटी 10 में से 10। और इनकी सर्विस तो है ही अच्छी, क्योंकि भाई पुरानी कंपनी है। और डिज़ाइन अच्छा है भाई कि अपने इसका भी डिज़ाइन अच्छा है 1550, क्योंकि भाई सेम वूफर का डिज़ाइन है। ये भाई पता नहीं ओरायन वाला चिपका दिया उन्होंने। चलो वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, बाय।